एक अमीर पाकिस्तानी ट्रैक्टर मालकिन इंडिया की लड़की के पुराने ट्रैक्टर को देख हंसकर मजाक उड़ाती है। गुस्से में इंडिया की लड़की अपने गैरेज दौड़ती है। वह ट्रैक्टर की जांच करती है और नया इंजन डाल देती है। कुछ दिनों में ट्रैक्टर को पूरी तरह मॉडिफाई कर देती है। फिर वह पाकिस्तानी मालकिन को रेस का चैलेंज देती है। रेस शुरू होती है। पहले पाकिस्तान का ट्रैक्टर आगे निकलता है। पाकिस्तानी भीड़ शोर मचाती है। फिर इंडिया का ट्रैक्टर आगे निकलता है। भारतीय भीड़ जोश में चिल्लाती है। दोनों एक साथ फिनिश लाइन पार करते हैं। जीत का फैसला वोटिंग से होगा। पाकिस्तान को जिताना है तो कमेंट करो और इंडिया को जिताने वाले लाइक और सब्सक्राइब करो। आज देखते हैं कौन